The question which I want to tell you is that on that day we were discussing question number 10A. हम लोगों ने discuss किया था. Now today I'm going to discuss with you question number 11 and 10B also थोड़ा सा discuss कर लेते हैं. 10B पहले बताते हैं. Question number 10 का B. So it's a P, Q. This is R. This is S. And in between this is a triangle drawn. This kind of triangle is drawn, and इस triangle का area निकालना है आपको. देखो बेटा, this triangle, if you want the area, remember triangle area formula we know the formula for area of triangle, but for area of triangle we should always know the base and the height of that triangle, the base and the height as well. और अगर आप इस question को देखो तो ना इस question में हमें base पता है और ना ही इस question की हमें height पता है. So that is why we are not able to find it out what is the area of this triangle. So that is why we are using the alternative process of finding the area of this particular figure. What is the alternative process? That if you take out area of this figure, okay, and if you subtract this one and this one from it, you will get the shaded portion only. Do you agree with this? Please reply yes or no. Yes, ma'am. Do you agree with this? Yes. Okay. So let us find it out one by one, the area of all these three. I am writing down the name. One, इसको एक पहला नाम दे दिया, इसको दूसरा, इसको तीसरा. और सबसे पहले बड़ा वाला स्क्वायर. तो एरिया ऑफ स्क्वायर पी क्यू आर एस. पी क्यू आर एस पहले हम सबसे पहले तो पी क्यू आर एस को देखें. अगर आप पी क्यू आर एस देखोगे बेटा, दिस इज 10. This is 10. So 10, 10. ये थोड़ा सा मैंने फिगर अच्छा नहीं बनाया है इसका. ये ऐसा है, ठीक है. तो जब आप ये ऐसा है तो यहां पर 10, 10 में दिया हुआ था. दिस इज 10, 10 मिलाकर 20. दिस इज ऑलरेडी गिवन 20. दिस इज ऑलरेडी गिवन 20. दिस इज 10, 10. तो दिस वुड बी ऑल्सो 10, 10 मिलाकर के पूरा 20. एंड दिस इज हाफ 10, हाफ 10 इज दिस साइड. सो दिस इज अगेन 20 ओनली, ठीक है. So if you talk about this figure, 10, 10 ke part mein divided, it means the side is given 20. So it would be 20 into 20, which will give us 400 square centimeter. This is the area. 400 square centimeter will be the area for this PQRS. ठीक है, सबसे पहला काम हमने ये निकाल लिया. अब हम एक एक करते एक एक करके ट्राइंगल्स का एरिया निकालेंगे. तो सबसे पहले एरिया ऑफ ट्राइंगल वन. आई एम जस्ट गिविंग द नेम ट्राइंगल वन, एरिया ऑफ ट्राइंगल वन. सो एरिया ऑफ ट्राइंगल मीन्स 1/2 इंटू बेस इंटू हाइट, द फॉर्मूला फॉर दिस वन. नाउ इफ यू सी, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस वन. इफ यू सी इन द फिगर, इट इज गिवन 10, दिस इज गिवन 10 एंड दिस इज गिवन 20. क्वेश्चन में ये 20 है एंड ये दिया हुआ 10. So 10 और 20, तो इट वुड बी 1/2. यहाँ आएगा 10, यहाँ आएगा 20. वी विल सॉल्व दिस वन, इट विल गिव अस 100 स्क्वायर सेंटीमीटर. इज इट फाइन? इज इट फाइन? यस और नो प्लीज टेल मी. एरिया ऑफ ट्राइंगल वन इज ओके टू यू? प्लीज रिप्लाई यस और नो. यस मैम. ओके, now moving on to area of triangle 2. area of triangle 2, ab hum log triangle 2 ka area nikalte hain. to area of triangle 2 again 1/2 base into height, the same thing. ab 1/2 rakh liya, ab dekhte hain, dekho dusre figure ko. this is triangle 2, base is 10, height is also 10 because this was also 10 in the question, only it is given. so this is 10 and this is also 10, so it would be 10 into 10. 2 1s are 2 5s are, and this will give you 5 10s are 50. So this is 50 square meter. ये भी निकल आया. So now we got it area of triangle 1, we got it area of triangle 2. Let us find it out area of triangle 3. So I am writing here, it is area of triangle 3. So the same formula again, 1/2 base into height. So 1/2. No, no, no. Two जवाब में हाथ है. तूरी है. This is base, which is given us 10, and this is height, which is given us 20. So ये भी सब सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा 10 tens are 100
square meter. Now we got the area of one triangle, area of second triangle, area of third triangle. We got the area of square also. Now the only last process will be area of shaded region will be equal to 400 minus ये 50, ये 100 और ये 100. तो 100 और 100 मिलाकर कितना हो जाएगा, ये ले लोगे आप 100 प्लस 100 एंड दिस इज 50. सो दिस वुड बी 100 100 200 200 और ये मिलाकर हो जाएगा 250. सो दिस इज 400 माइनस 250 एंड जब आप इसको सॉल्व करोगे यू विल गेट इट 150 स्क्वायर सेंटीमीटर. आई होप इट इज क्लियर टू यू. इफ नॉट प्लीज लेट मी नो. यस, दिस इज द कंप्लीट सॉल्यूशन एंड इट इज जस्ट सिमिलर लाइक द प्रीवियस क्वेश्चन. इट इज जस्ट सिमिलर लाइक प्रीवियस क्वेश्चन. बट आपको इसमें याद रखना है कि आपको पता होना चाहिए कि आप कौन से ट्रायंगल को फाइंड आउट कर रहे हो और कौन सा बेस, कौन सी हाइट आप रख रहे हो क्वेश्चन में. इज इट ओके? आई होप इट इज ओके नाउ. हाँ चलो, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं. ठीक है, अब हम लोग नाउ आगे बढ़ते हैं. दैट इज द क्वेश्चन नंबर 11. 11 इज ऑल्सो अ लिटिल बिट डिफरेंट क्वेश्चन. ठीक है, सो जस्ट लेट अस मूव अहेड विथ क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 11 इज द फिगर इज ड्रॉन एंड इट इज रिटन दैट इट यू हैव टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल. सो इफ यू सी दिस फिगर प्रॉपरली इट इज ड्रॉन लाइक दिस ऑल्सो. का नाम लिखा है यहाँ पे बी, यहाँ पे ये बना हुआ है, यहाँ पर बना है 3 सेंटीमीटर, ये परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ है. इसका नाम लिखा है ए, इसका नाम लिखा है सी एंड अनदर वन इज अगेन ड्रॉन इस तरीके से बना ये ना ये, और यहाँ पर एक ये बना हुआ है जस्ट लाइक एन एनवेलप, बिल्कुल एनवेलप की तरह है ये. एंड दिस लाइन ए सी, this line is given here 22 centimeter. इस क्वेश्चन में थोड़ा सा दिमाग लगाओ और मुझे बताओ कि इस फिगर को के लिए अगर मुझे एरिया निकालना है तो कैन यू सजेस्ट मी द वे ऑफ फाइंडिंग द एरिया इन दिस फिगर. कैन यू सजेस्ट मी द वे हाउ कैन आई फाइंड इट आउट द एरिया इन दिस फिगर. प्लीज रिप्लाई, वॉट डू यू सजेस्ट, वॉट कैन बी द पॉसिबल वे of finding out the area in this figure. Tell me, because इसमें अगर हम इसको square मान के चलें, अगर हम इसको square मान के चलें तो हमें side नहीं पता, अगर हम इसको parallelogram मान के चलें तो हमें base और height नहीं पता, अगर हम इसको rectangle मान के चलें तो भी हमें length और breadth नहीं पता. तो अगर इसमें कहीं ना कहीं अगर आप गौर से देखो तो इसने ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट बता दिया है क्वेश्चन में. अगर हम फिगर को देखें तो हमें बिल्कुल ट्रायंगल नजर आ रहे हैं साफ साफ, और वो भी दो दो ट्रायंगल नजर आ रहे हैं. या तो दो आ रहे हैं या तो चार नजर आ रहे हैं, बिल्कुल. तो अगर मैं ऐसे करूं, मैं आपको बताती हूँ. हाँ बाबा, 1 2 फिर ये 3 1 2 फिर ये पूरा 3 6 ट्राइंगल नजर आ रहे हैं. तो अगर मैं इसको ऐसे करूं तो आप बताओ ऐसे करना इजी रहेगा. देखो इस वाले ट्राइंगल को मैंने अलग कर दिया, उठा के किनारे रख दिया, ए बी और सी. इसका ये दिया हुआ है 3, दिस इज परपेंडिकुलर एंड दिस इज गिवन हियर 22 सेंटीमीटर. इसको मैंने एकदम उठा के अलग कर दिया, इस ट्राइंगल को अलग. अब इस नीचे वाले को अलग कर देती हूँ मैं. नीचे वाले को जब मैंने अलग किया तो ये बन गया ए है, ये सी है और ये डी है, और ये भी दिया हुआ है 3 एंड दिस इज ऑल्सो गिवन 22 सेंटीमीटर. ठीक है, दिस इज ओनली द वे. नाउ व्हाट डू यू थिंक, विल इट बी इजी टू फाइंड इट आउट देयर एरिया, बिकॉज वी ऑलरेडी नो द फॉर्मूला ऑफ फाइंडिंग द एरिया ऑफ ट्राइंगल.
दैट सेज 1/2 बेस इनटू हाइट. और अगर आप दोनों ट्रायंगल को गौर से देखो तो एकदम सेम ट्रायंगल है, बेस इज सेम, हाइट इज सेम. और सिंपल वे बताओ जरा, और सिंपल वे क्या हो सकती है, हमको दो दो बार ना निकालना पड़े कुछ भी. टेल मी द मोर सिंपल वे, थिंक ऑफ इट, क्या हो सकती है और सिंपल वे, जल्दी बताओ, जल्दी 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 सोचो, दिमाग लगाया करो बेटा. मैथ इज लाइक अ प्रॉब्लम सॉल्विंग, जितनी जल्दी जो सॉल्व कर ले प्रॉब्लम को. थिंक ऑफ इट, हाउ कैन यू डू. अगर हम एक ट्रायंगल के एरिया को निकाल के, अगर हम एक ट्रायंगल के एरिया के निकाल को निकाल करके अगर हम दो का मल्टीप्लाई कर दें, विल मल्टीप्लाई बाय टू, व्हाट डू यू थिंक द आंसर विल कम और नॉट, विल इट विल नॉट कम, जल्दी बताओ. इट विल कम, नो, एंड इट विल कम इन वेरी इजी प्रोसेस. एक एरिया निकाल करके, बिकॉज दोनों ट्राइंगल 3 सेंटीमीटर हाइट वाले हैं एंड 22 सेंटीमीटर बेस वाले हैं, तो वी कैन हैव एरिया ऑफ फिगर ए बी सी डी इज इक्वल टू 2 × एरिया ऑफ ट्राइंगल. ठीक है, दिस ट्राइंगल, दीज टू ट्राइंगल, सो इट विल बी 2 × एरिया ऑफ ट्राइंगल कितना होता है, 1/2 बेस इंटू हाइट. सो 2 × 1/2, 1/2 रहने दीजिए. बेस कितना है मेरे पास, 22 and 3, बेस है 22, हाइट है 3, रख दिया मैंने. अब देखो सबसे पहले 2 से 2 हो गया कैंसिल, 2 से 2 हो गया कैंसिल, वी हैव 22 × 3 विच विल गिव अस 63 square centimeter. Why centimeter? Because the question was in centimeter only. Now, what do you think? Is it easy or tough? Is it easy or tough? The process is easy or tough? Tell me. Yes. Very nice. The question is not so tough, but it is very easy. Only it's a little logical. Bas. Aur kuch bhi nahi hai usme. Now 11 is also done, 10 is also done. Question number 9 ka pattern already I told you in 8. Beta, jab tak aap questions karenge nahi, aapko banega nahi. Aur I know that you people are not doing. This I know that you people are not doing it. Today please submit your copy to Google Classroom. Today I am going to make assignment. Theek hai? बिकॉज बहुत दिन हो गए हम लोगों ने कॉपी के बारे में डिस्कस किया हुआ. ऑल द चैप्टर आई विल मेक असाइनमेंट ऑफ ऑल द चैप्टर, एक एक करके पूरा. व्हाट्सएप में तो कई बार डिस्कस किया है बेटा, व्हाट्सएप में कई बार डिस्कस किया है, लेकिन इसमें डिस्कस किया अभी है ना. व्हाट्सएप की जगह अब इस बार गूगल फॉर्म बनाकर भेजते हैं ताकि पता चले किसकी किसकी कॉपी कितनी कितनी हुई है. ठीक है, चलो let's start now comet. let's start the comet portion. Aditya please stop recording beta. one aditya, the first question in the comet is 1 hectare is equal to, now 1 hectare is equals to beta 10,000 meters square. the first question, 10,000 meters square, the first question would be, sorry, first solution would be 1 hectare is equals to 10,000 meter square. Yes. 1 hectare is equals to 10,000 meter square. Now question number 2 of MCQ, it is the perimeter of semicircle whose radius is 7 centimeter. Perimeter of semicircle. अब आपको पता है radius is given here 7. Now you want perimeter. Beta, perimeter का formula अगर आपको याद होगा उस दिन मैंने बताया था, it would be pi r plus d. It would be pi r plus d because when you are talking about a perimeter. So pi r मतलब हो जाएगा 22/7. R मतलब हो जाएगा 7. Yaar, who is there? For square is given. Area of square is given here 16900 in centimeter, in meter square, and you have to find out the perimeter of square. So area of square means side square. This is 16900.
So if you have, it is given as a square. If you have to find it out only side, if you remember, I taught you square root concept. The concept of square root I taught you. Okay? So this square will go that side which will convert as square root. और 169 जो होता है वो 13 का होता है, ठीक है? और डबल जीरो का एक सिंगल जीरो. कैसे सॉल्व करेंगे ये आप यहाँ पर करेंगे, आपको याद होगा मैंने बताया था आपको प्रोसेस, ठीक है? ऐसे करके पूरा प्रोसेस होगा, 130 आएगा आंसर. आई रिमेम्बर डायरेक्टली, दैट इज व्हाई आई एम राइटिंग योर 130 मीटर, ठीक है? सो दिस इज साइड 13 का 169, डबल जीरो का सिंगल जीरो, तो 130 मल्टीप्लाई बाय 130 विच विल गिव अस 169 डबल जीरो. सो द साइड विल कम 130 मीटर. नाउ इट इज आस्किंग द पेरीमीटर. पेरीमीटर मींस 4 इनटू साइड विच विल गिव अस 4 इनटू 130 मीटर में विच विल गिव अस 520 मीटर. दिस वुड बी द आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 3. Now, question number 3 was this. I am just writing this one, question number 3. I have taken the screenshots. Now, moving on to question number 4. If you read the question number 4, it is written here, the altitude of a triangular plot. This is a plot which is given here. And in this plot, the area, the full area is given here, 1 hectare. And abhi just now we have done it that 1 hectare means 10,000 meter square. Okay? Yes. Now it is telling here that the corresponding base is given 400 meter. Aapko ye diya hua hai. The base is given. Now it is asking find the altitude. Altitude ka matlab hota height. This you have to find it out. The height you have to find. So I am taking this height is as h. So it is area of plot is equal to 1000. Theek hai? Because it is in meter square. Now area of plot, the formula will be 1/2 base into height, which is given us here 10,000. 1/2 का 1/2 हो गया, base दिया हुआ है 400 हमने रख दिया, height हमें पता नहीं है, I have written it 10,000, I have written it h only. Now when you will solve this one, 2 ones are 2 and 2 twos are 4, so it will give us only 200, and which is 10,000. जब आप ट्रांसफर करोगे सो इट विल बी एच विल बी इक्वल टू 10,000/200 एंड जब सॉल्व होगा सो इट विल गिव अस एच इज इक्वल टू 500. नो सॉरी, ये 2020 कैंसिल, 50 विल बी, हाँ 50 आएगा. वो आई हैव जस्ट फॉरगॉटन दैट वन. Would be 50. Okay. Now question number second का second I am telling you. Third first वाला explain करूँगी जब मेरा network अच्छा होगा, because उसको थोड़ा समझाना पड़ेगा मुझे. Question number second कोई बात नहीं बेटा, तो क्या problem है? Problem क्या है? आज हम recording डालेंगे ही नहीं group में. अब recording केवल उन्हीं को देंगे जो लोग मांगेंगे recording, और जो class में रहेगा only those. Because the students are watching the recording and they are not doing that thing at home. Ma'am, Priyanka ma'am was Priyanka ma'am was also telling this only, but then also. Ma'am, Priyanka ma'am was talking. Ma'am, in third or fourth we will, the strength will be very good. She has told that it should be the, ma'am, nobody then. Ma'am. Okay. Ha ha ha. Ma'am, in MST, if we try also, na, we not share the recording, we can even also get the recording from that, ma'am, from the starting one is there, na? Now look at here, circumference is given here 44 in this question number second, second wala, sorry.
It is telling us circumference is given 44. So it means circumference, the formula is 2 pi r, which is given as 44. You have to find out the area. And for area, you need radius. So सबसे पहले एक काम करेंगे, इससे निकालेंगे हम रेडियस. 22/7, this is r and this is 44. Now let's transfer it. It will give us 44. ये नीचे है तो ये जाएगा ऊपर, और जो ऊपर है वो जाएगा नीचे. This. So जब आप सॉल्व करोगे, it will give us 22. And this 22 cancel. The value of r is 7 centimeter. And now you want area. Area means pi r square. Pi means 22/7. R square means 7 into 7. 7, 7 will get cancelled. It will give us 154 centimeter square. This is the solution for this question. देखो करवा दिया ना, तीन क्वेश्चन हो गए ना कम से कम 8 मिनट में. क्षितिज yes, ma'am. Eight question. बेटा 8 मिनट में 8 क्वेश्चन हो सकते हैं अगर मुझे सिर्फ सॉल्व करने होते. अगर मुझे समझाने वाला प्रोसेस नहीं होगा तो ये कॉमेंट खत्म कर देंगे हम एक दिन में, एक पीरियड में, सॉरी. लेकिन समझाना भी है ना मैम, देन डू इट. यस मैम. चलो मैम, बिकॉज़ योर नेटवर्क इज गुड राव. अच्छा, माय नेटवर्क इज गुड बट योर क्लासेस इज योर नेक्स्ट क्लास.